हेलो दोस्तों, मैंने मंगवाया है कीबोर्ड। यह है जेब्रोनिक Cat 24। तो मैंने मंगवाया है इंस्टामार्ट से। तो उसकी MRP थी कितनी थी, कहाँ गई। हाँ, ये रही। ये 799 है और ये 300 का था और मुझे पड़ा कूपन लगा के 161 में। तो हम देखते हैं इसमें क्या है। खुल जा सिम सिम। वाह, लो इसमें तो कुछ और नहीं। यार ध्यान से चीज संभाल के रखना भी होगा ना। ये मेरा नहीं है, दूसरों का है। देखो, अच्छा लगता है मुझे। ये वो कैल्सी आता था ना बचपन में, ऐसा लगता है। वो ऐसा बटन है, गोल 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 गोल। वाह, फुल साइज का कीबोर्ड है, अच्छा है। देखो इसकी बिल्ड क्वालिटी, हाँ वो भी अच्छी है। चलेगा 161 में तो अब क्या ही लोगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।